एक ऊंट रेगिस्तान के रास्ते खजूर लेकर जा रहा होता है। चलते चलते एक खजूर रेत पर गिर जाती है। रात को ठंडी हवा चलती है और सुबह हल्की बारिश होती है। खजूर को नमी मिल जाती है। कुछ दिनों बाद रेत के बीच एक नन्हा सा पौधा उगाता है। तेज धूप से पौधा मुरझाने लगता है। तभी एक लोमड़ी उसे देखकर पास के ओएसिस से पानी लाने का रास्ता बनाती है। पानी धीरे धीरे पौधे तक पहुंचता है। महीनों में पौधा बड़ा होकर खजूर का पेड़ बन जाता है। सभी जानवर उसकी छाया में आराम करने लगते हैं।